जब हमारे घर पे बच्चा आता है तो साथ ही बहुत सारी खुशियाँ लेकर आता है, लेकिन उन खुशियों के साथ साथ जिम्मेदारी भी लेकर आता है। इसीलिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हम बच्चे का जो डेवलपमेंटल स्टेज है उसको प्रॉपरली ट्रैक करें। न्यूबॉर्न हियरिंग स्क्रीनिंग, जो कि WHO द्वारा हाईली रिकमेंडेड है लेकिन फिर भी फॉलो नहीं किया जाता है, एज अ पेरेंट आप वो जिम्मेदारी खुद लीजिए। जब कोई बच्चा पैदा होता है आप उसका हियरिंग टेस्ट करवाइए ताकि हमें पता चले कि वो नॉर्मली सुनता है। अभी कुछ दिन पहले हमारे क्लिनिक में एक बच्चा आया था 3 ईयर ओल्ड, जिसका कंप्लेन था पेरेंट्स का कि ये क्लियरली बात नहीं कर पाता। जब हमने टेस्ट करे तो पता चला कि वो बच्चा क्लियरली सुन ही नहीं पा रहा था। अब जब वो क्लियर सुन नहीं रहा है तो क्लियर बोलेगा कैसे? लेकिन वो 3 साल लेट थे, वो कभी डिटेक्ट ही नहीं कर पाए कि बच्चे को सुनने में प्रॉब्लम है। वही चीज़ अगर हम विद इन 1 मंथ या 6 मंथ आफ्टर बर्थ कैप्चर कर लेते तो इट वुड हैव बीन ईजियर फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ दैट चाइल्ड। तो मैं यही चीज़ पे एम्फसाइज़ करना चाहूँगी कि हम इस चीज़ को नेग्लेक्ट ना करें। हम ये सिचुएशन अवॉइड करवा सकते हैं अपने बच्चे में, तो क्यों ना हम वो स्टेप लें।